हेलो दोस्तों, काला टेक्निकल में आपका स्वागत है। आज आपको बताएंगे कि आप सीलिंग फैन कैसे लगाएंगे। तो आप आगे वीडियो को देखते रहिए, साथ में जुड़ा रहिए। ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे आप कंटिन्यू बने रहिए। ये देखो इसका कॉमन, जैसे ये फैन में चार, एक्चुअली बाइंडिंग में चार तार होता है, ठीक है। तो दो को ट्विस्ट किया जाता है, दो को एक बना दिया जाता है और दो को अलग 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 जो रहता है, देखो ना उसमें कैपेसिटर है। देखो ये हो गया, इसमें जैसे ये कॉमन है, ये पीला वाला कॉमन है और ये कैपेसिटर हो गया। मान लो कनेक्शन अगर मैं यहाँ पे लगा दिया ना एक, तो ये उल्टा घूमने लगेगा। फिर उसको सही करना है तो वही तार अगर इधर मैं इधर लगाया तो ये तार को खोल के ऊपर वाला में देना, फिर सीधा हो जाएगा। ठीक है, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे ग्राइंड करके डालते हैं। ऐसे करना है। ये आ गया, इधर से ले लीजिए। इसको आपके हिसाब से लगाएंगे, जितना बड़ा चाहिए, जितना बड़ा आपको चाहिए उस हिसाब से आप इसको काटेंगे। ऐसे लगाएंगे, असर देना जरूरी होता है। ये हो गया आपका। इसका ब्रेन से भी टाइट कर सकते हैं, जितना टाइट होगा उतना अच्छा है, हिलेगा नहीं। इसको क्या बोलते हैं? लॉक बोल, लॉक है ये। अभी यहाँ पे देखिए, जरूरत के हिसाब से अपना लाल वाला यहाँ पे डालते हैं। ये कॉमन है,
कार्बन डाल दिया। और ये जो है आपका कैपेसिटर के साथ आ गया। कैपेसिटर के साथ आ गया। अगर आपका फैन उल्टा घूमने लगता है तो इसको चेंज करके यहाँ पे लगाइए या इस वायर को यहाँ पे लेके जाइए। बस ये दोनों से ही चेंजिंग करना है, और बाकी इसको तो छेड़ना ही नहीं है, ये तो अपना ठीक है। अभी तो मतलब जो भी है अभी सही है। इसमें यही बस यही है इसमें। उसके बाद ये वाला आपका ये सब नीचे करना ये है। तो अपना आपके हिसाब से जितना भी, जैसे पंखे में लगेगा नहीं, बॉडी में लगे तो स्क्रैच आ जाएगा, धूल मिट्टी घुसेगा नहीं। ये जो स्क्रू है इसमें दो दिख रहा है, इसमें ब्लेड लगाना है, ब्लेड लगाना और है, चला देना है। इसमें लॉकेज आता है, हाँ, आप ये देख रहे रहा हैं आपका उसका वीडियो लॉकेज। माध्यम से। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आपको वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप घर में लगाइए आगे भी ऐसे वीडियो देखने हवा के लिए खाइए। लाइक और कमेंट करके बताइए। इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।